नमस्कार, मुंबई से फिर एक बार आपके सामने मैं हूं रविंद्र जैन। सबसे पहले तो मुझे खुशी इस बात की है कि मैं मुंबई हाई कोर्ट को सादर प्रणाम करता हूं। आपका डिसीजन सर्वोपरि है। माननीय, आपने बहुत बड़ी समस्या का हल निकालने का प्रयत्न किया है। देखते हैं आपकी बातों का कितना असर होता है शासन प्रशासन पर। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल पर अवैध फेरी वालों का गड्ढा अड्डा बन चुका था, उसमें कंट्रोल कितना लगता है वो भी देखना है। और भुलेश्वर कालवा देवी रोड, जहां पर अवैध फेरी वालों के कब्जे हैं गली गली मोहल्ले मोहल्ले में, वहां पर कितना आपकी बातों का असर पड़ता है ये देखना बहुत ज़रूरी है। क्यों कि इन फेरी वालों में और अवैध काम कराने वालों में शासन प्रशासन की पूरी मिली भगत होती है। चंद पैसों में, चंद टुकड़ों में ये इसका इस्तेमाल करते हैं, अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करते हैं। अब देखना ये होगा कि आखिर आपकी बातों का कितना असर होता है। माननीय, वैसे तो आपकी बातों का असर हो चुका है, लेकिन कितने दिन तक इस चीज़ का संज्ञान लिया जाता है, कितनी जिम्मेदारी के साथ ये अपने कर्तव्य का पालन करते हैं शासन प्रशासन। माननीय, एक बात तो है कि यहाँ पर एक चीज़ मैंने देखी है, जब तक आपका हंटर नहीं पड़ता है ये लोग सुधरते ही नहीं हैं, यानी मनमानी करते हैं। तनख्वाह किस चीज़ की खाते हैं? डिपार्टमेंट में लोगों को अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए, लेकिन उसको कर्तव्य का पालन न करते हुए ये अवैध कामों के अंदर ये भागीदार हो जाते हैं। ये बहुत शर्म का विषय है। तो सोचना बहुत ज़रूरी है इस विषय के अंदर कि आखिर क्या चलता है शासन प्रशासन में, आखिर क्या चलता है, क्यों ऐसा होता है। तो इस चीज़ पर संज्ञान बहुत ज़रूरी है लेना। और आपका हंटर, मैं तो कहता हूँ कि माननीय, आपको धन्य है, आप हैं तो भारत बचा हुआ है। आपका हंटर बार बार चलना चाहिए, इनके ऊपर पूरा संज्ञान लेना चाहिए। कोई गलती करता है व्यक्ति, उसके ऊपर जुर्माना ठोक दिया जाता है, लेकिन ये रोज़ गलती करते हैं। जनता की जगह है, जनता के लिए जगह है, वहाँ पर भी कब्जे करा देते हैं। हर जगह कब्जे कराना, आखिर शासन कानून प्रशासन, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब इन्हीं लोगों से पूछा जाए कि आप लोगों की निगरानी के लिए, जनता की सेवा के लिए आपको रखा गया है, लेकिन आप तो गलत करते हैं। हजारों फेरी वाले, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल को देखिए आप, वहाँ पे बैठ जाएंगे, लोग कैसे निकलेंगे? ये वर्ल्ड हेरिटेज में है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल, लोग देखने आते हैं, लेकिन इन लोगों को शर्म ही नहीं है, बिल्कुल शर्म नहीं है इन लोगों को। नाम मुंबई का खराब होता रहे चलेगा, लेकिन उन्हें माल मिलना चाहिए। हालात ऐसे हो चुके हैं, माल आने दो और जनता को भाड़ में जाने दो, ऐसी स्थिति है। ये गरीब नहीं है माननीय, ये एक प्रकार का ठेका है और ये बहुत बड़ा षड्यंत्र है। इस षड्यंत्र के पीछे बहुत लोग शामिल हैं। संज्ञान लेना बहुत ज़रूरी है। मुंबई को स्वच्छ करना बहुत ज़रूरी है, व्यवस्थित करना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर कानून व्यवस्था की जो व्यवस्था है वो आप ही बना सकते हैं माननीय सर्वोच्च न्यायालय जी। बाकी तो यहाँ के नेता हो या शासन प्रशासन हो, उनको तो माल आने दो, सिर्फ एक ही चीज़, माल आने दो। माननीय, जैसे उत्तर प्रदेश के अंदर जो कानून लागू है, बुलडोजर कानून, सख्त कानून लागू है, तो योगी आदित्यनाथ जैसा कानून पूरे हिंदुस्तान में लागू होना चाहिए। इसमें क्या होगा कि शासन प्रशासन की मिली भगत नष्ट हो जाएगी, पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि भारत को व्यवस्थित करना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा भारत फिर से गुलाम होगा। चलिए, बस इतना ही काफ़ी है। मैं हूँ छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल से रविंद्र जैन। जय हिंद।